बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते सब भी दोस्त खैरियत होंगे जी। दोस्तों माशाल्लाह से आज साथ दोस्तों के लिए 10 बकरे लेके आए माशाल्लाह। 6 राजनपुरी प्योर में माशाल्लाह से, और जो है ना 4 अबरक प्रिंट में, बहुत ही आला नस्ल की चीज़ें, और प्योर अबरक प्रिंट में, और हीरे बकरे माशाल्लाह तोते फेस में, और डबल नली वाले बकरे माशाल्लाह, खीरे बकरे, आडू बकरे, और 2021 के लिए माशाल्लाह। ये देखें जी, बहुत ही खूबसूरत और आला नस्ल की चीज़ें एक एक करके सब दोस्तों को दिखाते हैं। और अपने वीडियो एंड तक देखेंगे, मालूमात आपकी सारे बकरों की रेट भी और मालूमात भी सारे बकरों की देंगे इंशाल्लाह। ये देखें जी, बहुत ही खूबसूरत और प्यारी चीज़ें और नायाब हीरे माशाल्लाह। आप सब दोस्तों के लिए जो है ना मेहनत करके एक दो बकरे, दो तीन तीन बकरे निकाल के, चुन के निकाल के उनकी वीडियो बनाते हैं, मेहनत करते हैं, जो ना जो भी चीज़ निकालते हैं, जो भी चीज़ की वीडियो बनाते हैं, अच्छी चीज़ बनाते हैं। ये देखें जी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत और आला प्रिंट में और खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह। ये देखें जी, बहुत ही खूबसूरत और आला चीज़ें माशाल्लाह से। और सबसे पहले सब शुरू कर सकें मेरे यूट्यूब चैनल और मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें, और इंशाल्लाह इससे भी अच्छी और मज़ीद प्यारी भी चीज़ें दिखाते रहेंगे, और चीज़ें भी एक नंबर दिखाते हैं इंशाल्लाह। रेट भी आपको जायज़ देंगे और बेहतरीन और आला नस्ल की चीज़ें दिखाएंगे इंशाल्लाह। गोट फार्मिंग करनी है आपने, जितने भी तादाद में जानवर लेने हैं इंशाल्लाह वो भी दिखाएंगे आपको। ये देखें जी, पहले ये 4 दाने चेक करें माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ें हैं, एक एक करके भी दिखाते हैं। ये पहला नंबर चेक है यार, ये पहले नंबर है माशाल्लाह। ब्लैक प्रिंट बहुत ही खूबसूरत चीज़ है, और डबल नली वाला बकरे ऐसे होते हैं माशाल्लाह, जो अगले साल कुर्बानी पे इंशाल्लाह 2021 के लिए बकरा है माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत चीज़ है इंशाल्लाह। जो ना जो 2021 में बनेगा कम अज़ कम 1.5 से ऊपर बिकेगा इंशाल्लाह, 1.5 लाख से ऊपर। अच्छी ग्रोथ की आपने माशाल्लाह। चीज़ भी देख सकते हैं, और बनने वाली चीज़ें झालर भी देखें। बच्चा माशाल्लाह, उम्र तकरीबन इसकी उम्र मेरे ख्याल से होगी 4-5 माह का, 4 माह का बच्चा है माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत चीज़ है और खूबसूरत ब्रांड में जी। ये देखें जी, आला चीज़ है माशाल्लाह से माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है भाई। ये पहला नंबर भी ये आ रहा है, आपको दूसरी साइड में दिखाता हूँ क्या बात है भाई। ये देखें जी माशाल्लाह, ये देखें जी माशाल्लाह, चीज़ भी चेक कर सकते हैं, क्वालिटी भी देख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत चीज़ है भाई। ये देखें जी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है और प्यारे प्रिंट में माशाल्लाह से। ये देखें जी, और दूसरी वीडियो में आपको राजनपुरी 6 बकरे दिखाता हूँ माशाल्लाह से। ये ब्लैक प्रिंट में दिखा रहा हूँ 4 बकरे, खूबसूरत चीज़ें हैं। जिस भाई को ये चाहिए, ये चारों में से अपने एक निकालना है, 2 निकालना है, उनके स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं इंशाल्लाह। रेट भी आपको बताएंगे और चीज़ें भी आप क्वालिटी भी देख सकते हैं जी। छोड़ यार, ये पहले नंबर पर है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत और आला प्रिंट है माशाल्लाह, बहुत ही लाजवाब चीज़ है भाई। ये दूसरे नंबर पे यार माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है और प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। एज भी 4-4 माह की एज है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। इनमें से अपने जितने भी चारों के चारों लेने हैं, उनका रेट ही बता देंगे। कॉल नंबर 0335 870 72 38, इस नंबर पर आप जो है रब्ता कर सकते हैं जी। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। और व्हाट्सएप नंबर 0946 47 13 178। ये देखिए जी, चीज़ भी चेक करें, खूबसूरत चीज़ है। आप व्हाट्सएप पर स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं जी। तीसरे नंबर चेक करें, और ये तीसरे नंबर पे भैया आ रहा है माशाल्लाह, खूबसूरत और प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। ब्रांड भी आप चेक कर सकते हैं, और आला नस्ल की चीज़ें। आपको जो भी वीडियो बनाते हैं मेहनत करते हैं, लेकिन चीज़ें एक नंबर चीज़ें दिखाते हैं जी। ये क्वालिटी भी आप चेक कर सकते, छोड़ यार माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है भाई, झालर वाले बच्चे हैं। और ये देखें जी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। चौथे नंबर पे आ रहा है बकरा भी, चीज़ चेक कर सकते हैं, और हाइट लेंथ भी चेक कर सकते हैं। बड़ा बकरा माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है भाई। ये 3.5 महीने की एज है माशाल्लाह से इसकी। अब चीज़ भी क्वालिटी भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं माशाल्लाह। नकोड़ा भी चेक कर सकते हैं, फेस भी चेक कर सकते हैं बकरे का, और डबल नली वाला बकरा माशाल्लाह। हाइट लेंथ भी चेक करें जी, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है भाई माशाल्लाह। 2021 के लिए बहुत ही नायाब चीज़ है भाई।